बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, शीप एंड गोट फार्म के मुअस्सिस दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो के अंदर आप दोस्तों के साथ एक बेहतरीन किस्म का दो दांत कंचला दुम्बा है, खूबसूरत ज़बरदस्त किस्म के, इसकी सारी डिटेल शेयर की जाएगी। वीडियो की तरफ जाने से पहले आप दोस्तों से यूजुअल छोटी सी रिक्वेस्ट, जो दोस्त चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जी हाँ दोस्तों, खूबसूरत देसी कजला दो दांत है, ज़बरदस्त किस्म का, जो कि कुर्बानी 2021 के लिए रेडी है। हैवी वेट है। जिंदा वेट की बात की जाए तो अभी ये 70 kg के राउंड अबाउट है। फुल हेल्दी है। ये भरा हुआ जानवर है। घर के ऊपर इसकी पलाई की गई गुजरांवाला के अंदर ये मौजूद है। 52,000 रुपये इसकी डिमांड है। अगर आप दोस्तों की समझ आती है 031677547566 इस नंबर पर रब्ता करके मज़ीद डिटेल ले सकते हैं। शुक्रिया।